अस्सलामुअलैकुम। मैं शेयर कर रही हूँ चिकन नगेट्स। 5 ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं, उसके एजेस मैंने रिमूव कर लिए हैं और स्मॉल पार्ट्स करके उसको मैंने एक चॉपर में अच्छी तरह से चॉप कर लिया है। बोनलेस चिकन है मेरे पास, 1.5 kg है और उसको भी चॉपर में ऐड कर दें। जिंजर गार्लिक, ब्लैक पेपर, सोया सॉस, सिरका और हॉट सॉस और लाल मिर्च पाउडर शामिल करें, नमक शामिल कर लें और अच्छी तरह चॉप कर लें और फिर बटर पेपर पे कुछ पोर्शन रख के अच्छी तरह से हैंड से प्रेस कर लें और फिर नाइफ से कटिंग कर लें। और 1 कप मैंने मैदा लिया है, 2 अंडे शामिल कर लें, 1/4 टीस्पून सॉल्ट और 1/4 टीस्पून काली मिर्च, ऑरेंज फूड कलर ऐड करें और फिर मिल्क ऐड करके इसका बैटर रेडी कर लें। फिर बैटर में कोटिंग करके ब्रेड क्रम्ब के साथ कोटिंग कर लें। प्री हीटेड ऑयल में मीडियम फ्लेम पे अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।